कराम है अभी आज दूसरा हमारा व्लॉग होगी रॉयल गार्डन टू हॉपर। हॉपर यकीनन आपने देखी होगी, लेकिन बाइक पर ट्रेवल वीडियो बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। और अभी यहाँ से रॉयल गार्डन नगर खास से अभी हम ट्रेवल करेंगे। उम्मीद है कि वो वीडियो भी देखने के बाद अपना कमेंट सेशन में अपना कीमती राय हमें दे दे इस वीडियो में हम कितना कामयाब हुए। और यकीनन आप हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ आप बेलकोनी का बटन एंड लाइक का बटन ज़रूर करें। और इतना हमने लॉन्ग शॉट पर आकर वीडियो आपके लिए बनाए हैं तो आपका भी जिम्मेदारी बनती है कि लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो थैंक यू वेरी मच। अभी हम ट्रैवल करेंगे। शुक्रिया। जुलुम मस्ती मम थे जालिमी आदतंजो कमजोर पशी थे हुस्न सिर्फ मत की शतंजो तुम हिरो थकते पशरम पशोकी मतंजो मत नोम दे मासूमी जो अने आदतंजो